हेलो दोस्तों, ये एसयूआर बाइक है। इसका हेड से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। इसका रॉकर कट चुका है, इसलिए बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा था। अभी इसमें नया रॉकर लगाने वाला हूँ। ये देख लीजिए पैकेजिंग। इसमें ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट्स ही लगाना चाहिए, नहीं तो साउंड सही नहीं होगा। ये देख लीजिए नया वाला। अगर आप लोग पूरा फिटिंग वीडियो देखना चाहती है तो चैनल पर विजिट करें।